चेक करें भाई साहब ये एंड ये अपनी गाड़ी फिलहाल हम बैक टू द चैनल आ गए हैं नई शुरुआत में ब्लॉग के साथ। अभी फ़िलहाल हैं हम लोग चेक करें गाइस चौपाल सागर में एंड उसके बाद ही ब्लॉग कंटिन्यू कर दिया। मन कर रहा था ब्लॉग आगे वाला अच्छा दिखा ना, ये पोर्शन नया ना खुला है। सो चेक करें भाई साहब ये एंड ये अपनी गाड़ी फ़िलहाल यहाँ पे एक रेस्टोरेंट भी है अच्छा खासा। चलते हैं यहाँ से घर। अब इसके आगे का ब्लॉग अपने आप कंटिन्यू रहेगा। ये सामान वामान ले लिया है, इसको साइड सीधे गाड़ी में रखते हैं। उल्लाक उल्लाक करते उल्लाक। सो अच्छे लग रहे हैं ये। इसको डीप डाउन अगर कर दिया जाए, समझ गया। भाई साहब ये भी अब ये एडजस्ट हो गया अपने इसके हिसाब से। मुद्दा ही गलत है। चलिए फ़िलहाल निकलते हैं यहाँ से। चीज़ें ले ली सारी। कहाँ ले ली? बेड लगा ले, कोने पर होंगे पुलिस वाले यहाँ किराए लगा लेंगे। हाँ वहाँ खड़े होते हैं बहुत ज़्यादा। कहने लगता है उधर से आ रहा ना, नहीं ऐसा ये लगा लो तो हम ऐसे ही लगा लेते हैं। पुलिस वाले कहे या ना कहें। नहीं लगा लो। Few moments later. घर आ गए हमने सब एंड सामान सारा अनपैक कर रहे हैं। उधर अपना चार्जर, ये चाचा का लैपटॉप है एंड ये अपना लैपटॉप इधर ही है। तो नहीं देखे तो सब चीज़ चार्जिंग वार्जिंग लगाते हैं। बैटरी बूटरी है नहीं, ये अभी तक क्या है ये वेस्टेड टेस्ट मतलब यहीं गए थे। बाकी सब चीज़ निकाल रहे हैं, ऑन करते हैं सब। आज डाटा बहुत ख़त्म होने वाला है। आज नींद भी बहुत आ रही है भाई साहब एंड बारह करने भी जस्ट थोड़े बहुत ऊपर करें एंड देखते हैं साफ हो जाएंगे तो हो जाएंगे, बढ़िया है। बाकी देखते हैं। बाकी अब ब्लॉग्स एडिट करने सबसे बड़ी दिक्कत यही है एंड दिक्कत नहीं मतलब मज़ा ही आता है। लंबे ब्लॉग्स में मतलब चीज़ें गाना सब चीज़ फिक्स करके फिलहाल थोड़ी देर आराम करते हैं, सुकून की नींद देते हैं। बाकी फिर कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है इस ब्लॉग में और लोगों को पता ही लग जाएगा। चेक करें हम लोगों ने एक वाईफाई अपना उस पर लगा दिया है। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। ऐसी तो आती इतनी आती 48, 49, 47। टाइम हो रहा है अपना 10:33। तो माइक ऑन है। फिलहाल मैं वीडियो एडिट कर रहा था एंड फिलहाल घर आ चुके हैं अच्छे से एंड उसके 2 दिन बाद ये है अच्छा खासा आराम किया अपने ने एंड वीडियोस एडिट हो रहे थे बहुत सारे। फ़िलहाल मैच देखा जा रहा है। फ़िलहाल इस तरह मैचेस तो होते रहते, पानी पुनी अपना रखा हुआ है। फिलहाल वीडियो एडिट हो रहा था अपना एंड एक चीज़ है मतलब हम आपको एक चीज़ बता सकते हैं कि इस समय जो वीडियो पढ़ रहे हैं उस पर मतलब जो हमने डाले हैं उस पर अच्छा खासा प्यार मिल रहा है, तो शुक्रिया आप सबका उसके लिए। फ़िलहाल अभी बाकी आप रेगुलर ही रहेंगे। रेगुलर मैंने कहा था ना आपसे, जब ट्रैवलिंग करते हैं तभी रेगुलर नहीं हो पाते हैं अपन लोग। बाकी जो कंसिस्टेंसी होती है वो कंसिस्टेंसी जो भी कह सकते हैं आप, वो रेगुलर ही रहती है। तो जितने गैप हुए हैं वो उतने ही हुए हैं। फ़िलहाल
थक गए थे आके उस दिन भी। एंड उसके नेक्स्ट दिन लोगों ने अपनी स्पीड चेक करी वाईफाई से, मतलब वाईफाई वाली वो केबल लगा के वाईफाई वाली ईथरनेट की वजह से करते हैं फ़िलहाल। उसके बाद एक और दिन नहा धो के अपना ब्लॉग व्लॉग शूट कर रहे हैं, दोबारा उसी टी शर्ट में आ गए जिस टी शर्ट में घर आए थे। फ़िलहाल टाइम हो रहा है रात के 10 साढ़े 10, 10 अभी दिखा दिया तो 10 साढ़े 10 ही हो रहा है। सो वीक लंच मतलब डिनर करके आए हैं अपना। सो फ़िलहाल मैच को इन्जॉय हो रहा है। बाकी बाकी अपने बाल वाल बहुत ज़्यादा ही बड़े हो चुके हैं। सो फिलहाल ये घर के ब्लॉग्स हैं, अब तो घर के ब्लॉग्स से शुरू हो जाएंगे। एंड लेकिन एक मेरी अम्मी बालों को ये जो आगे वाली लाइन है इसे मेंटेन करने के लिए ये बाल बढ़ाए थे आगे वाले, और वो इस समय काफ़ी हद तक ठीक हो चुके हैं, मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक ठीक हो चुके हैं। सो फिलहाल थोड़ा सा और वेट, अभी दाढ़ी वापस आ चुकी है। देखते हैं इस बार क्या बाल का भी इस बार वीडियो डालते हैं। दाढ़ी दाढ़ी वाला जो अपने हम अपन लोग वीडियो डाला था 8 मंथ्स वाला, बहुत प्यार मिल रहा भाई सब उसको, और शुक्रिया आप सबका। फिलहाल तो अपन लोग कल या परसों निकल रहे हैं, मतलब गाड़ी की सर्विसिंग क्योंकि अपनी ड्यू हो गई थी, डेट भी आ गई थी एंड किलोमीटर अपने कंप्लीट भी हो गए। कॉल भी आया उधर से, उन अपने जो भाई हैं उनका कॉल भी आया था फ़िलहाल। सो वही है ना, कॉल वॉल करके जाएंगे तो ज़्यादा डिस्टर्बेंस नहीं होती। आखिरी वीडियो हम लोगों ने रिकॉर्ड किया था एंड वो रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया, बड़ी दिक्कत की बात है भाई साहब। माइक जो थे वो शायद बैटरी कम हो शायद कुछ। अब डिजीटेक के माइक हैं ये सब, तो फ़िलहाल मोबाइल के माइक हैं लेकिन डिजीटेक के माइक हैं भाई साहब, इशू हो गया। फ़िलहाल क्या कह रहे थे, हाँ श्री हनुमान धाम जी के बारे में बात हो रही थी। सो नहीं जा पाया, उसको रीज़न अलग ब्लॉग में बता देंगे आप लोगों को, कुछ बताना है ज़रूरी चीज़ है, लेकिन उसका विज़िट ज़रूर करना है, दर्शन ज़रूर करने हैं वहाँ के, बहुत ही धार्मिक जगह है। फ़िलहाल इस वीडियो को लेते रखते हैं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अलग ब्लॉग में, तब तक लग बाय बाय, टाटा, टेक केयर। अब जल्दी खत्म हो गया, पिछला वाला जब वो सीरीज़ थी वो अलग बनाई थी। फ़िलहाल इस सीरीज़ को भी प्यार दीजिए। एंड अनलिमिटेड डुफे सबसे बेस्ट एडिटिंग वहाँ से शुरू हुई है मेरी। फिलहाल जो भी एडिट अब टाइम लगता है एडिटिंग में, सो कोई नहीं, फिलहाल अगले ब्लॉग में बताते हैं आप लोगों को सारी चीज़ें। लाइक शेयर सब्सक्राइब।